So this video is about my recent visit to तीर्थन वैली। तो मुझे मैं एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता था हर किसी से कि वो मतलब जगह कैसी है, क्या है। और जगह तो बहुत ही पीसफुल थी। मैंने पहली बार स्नो देखा, मतलब स्नोफॉल देखने की इच्छा थी बट स्नो तो देखी। बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस था। तो वही है, आप वीडियो देखिए एंड तक और बताइए मुझे कैसी लगी आपको वीडियो। तो अब हम जा रहे हैं त्रिनाथ वैली। काफ़ी दिन बाद ट्रिप पे निकला हूँ। देखते हैं हाउ इट गोस। इट विल बी गुड आई थिंक। अभी तो अब मेट्रो की तरफ जा रहे हैं। लेट्स सी व्हाट हैपेंस। रिपोर्टर साहब, सफाई है। रिपोर्टर साहब, दिल्ली से के रिपोर्टर बोल रहे हैं। यहाँ पर सीधी कवरेज कर रहे हैं हम। क्या नाम है जगह? बंजर से बर्फबारी के आसार पूरे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये मध्यम बर्फ गिरी हुई है बस के ऊपर। वहाँ पे इतनी नहीं है, लेकिन हमारे सूत्र बता रहे हैं कि वहाँ पर इतनी नहीं है। जो भी वाले में ब्यूटीफुल। नेवर एक्सपेक्टेड। बताना यार वो ना बहुत गंदा नाम है, वो बताना नहीं चाहता। स्टोरी याद है ना? कल बताया था कि अबे तू कोई भी स्टोरी बता दे। ये पानी कितना साफ है, मतलब ऐसा पानी देखने मुश्किल ही मिलेगा कहीं देखने को। दिस इज कॉल्ड नेचर। सिगरेट है नहीं लग रहा सामने भाई। ये दिस इज कॉल्ड ट्रू नेचर। सुंदर सिटी है यार ये तो।
आपको क्या क्या हुआ क्या है? I'm just too cold यार and my feet are like rocks now आई वांट टू आस्क यू वन थिंग, व्हाई द सिंग्स आर टेढ़ा मेढ़ा? because they messed up. दे मेस्ड अप रियली बैड। भाई अभी तक कितना। देख रहा है? एकदम ऐसा है क्रिसमस ट्रीज नहीं होते? हाँ ओ ये वाला ना, बीइंग सो क्लोज टू द नेचर। I'm feeling both very cold and very happy and नॉट सो very क्लोज बट excited in the nature. इन द नेचर। Cold and excited. नाउ माई फीट फील अ लिटिल नॉर्मल। Cold and excited and feels दैट नेवर एंड्स, अरे कोई चप्पल पहन लो यार। एंड ऑफ द फकिंग वर्ल्ड। चप्पल पहन क्या करेंगे? पैर कुर्बान कर दोगे। चलते चलते यार इतना चलना पड़ेगा, मुझे पता नहीं था। वरना मैं ना तुझसे बोलता कि होटल नीचे बुक कर। क्या वो करूँ? कुछ लोग हार मान चुके हैं। सेब सेब? कहाँ है सेब? सेब ओ सेब। यार क्या व्यू है। हम वहाँ नीचे से आए थे ना यार। क्या है नीचे से ऊपर। सही है, मजा भी आ रहा है, लेकिन आएगा कब? अरे हमारा स्टे कहाँ है? के हिसाब से 190 मीटर की होटल। होटल की वजह से होटल कब आएगा यार? ओहो एट लास्ट मिल गया होटल वीर। पहले बोलो गरम गरम पानी दे जल्दी से। चलो देयर इज अ लेस ऑफ डिसअपॉइंटमेंट। दिस इज द रूम, वी हैव अ स्मॉल टीवी हियर, अ बेड दैट्स क्वाइट कोजी, एंड और क्या क्या है इधर। एक्चुअली लाइट नहीं है यहाँ पे क्योंकि ऐसी जगह पे है ये, तो कभी लाइट का इशू होता रहता है। ये हमारा बाथरूम, हमें ये काफ़ी चीप मिल गया ये रूम। और बेस्ट चीज़ जो यहाँ पे है, इसका व्यू दिखाते हैं। लेट्स शो यू द व्यू। ठीक है, ठीक है, ओके।